हेलो दोस्तों, वेलकम बैक एंड स्वागत है आपका टेक इन हाउ में। तो दोस्तों, आप इस वीडियो में दो बॉक्सेस और एक स्पीकर देख रहे हो। तो वो बॉक्सेस की मैं एक कंफ्यूजन क्लियर करना चाहता हूँ। तो एक्चुअली ये था कि ये जो पुराना बॉक्स है, आप देख सकते हो ये पुराना लग रहा है। तो ये पुराना बॉक्स जो है वो मैंने जब ऑर्डर किया था वो था, और एक्चुअल में मैंने इसकी अनबॉक्सिंग भी की है और उसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो आपको यहाँ पे आई बटन में मिल ही जाएगी। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, आई बटन में लिंक आ जाएगी। तो वो अनबॉक्सिंग की वीडियो देख लीजिए। और जब भी मैंने अनबॉक्सिंग की थी तभी मेरे पास ट्राइपॉड नहीं था, तो मैंने उसके बाद ट्राइपॉड भी खरीदा, उसकी भी मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो डाली है। तो उसकी भी वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएगी। पर जब भी मैंने इसकी JBL की जो अनबॉक्सिंग की वीडियो डाली थी तो तभी मैंने साथ में बताया था कि मैं इसकी रिव्यू वीडियो भी डालने वाला हूँ, पर मेरे को मौका नहीं मिला। और साथ ही में तभी एक्चुअली जो प्रोडक्ट मिला था वो थोड़ा फॉल्टी प्रोडक्ट मिला था मेरे को, क्योंकि वो फुल वॉल्यूम पे उसका वॉइस क्रैक होता था और साथ ही में उसका वॉल्यूम तो क्रैक होता ही था और उसके साथ वो बैटरी के भी इश्यूज दे रहा था। लाइक बहुत टाइम चार्जिंग करने के बावजूद भी ज्यादा समय तक वो स्पीकर चलता नहीं था। तो मैंने किया क्या कि जब गया JBL के इसमें सर्विस सेंटर में, एक्चुअल में मुझे JBL की आफ्टर सेल सर्विस बहुत पसंद आई दोस्तों। जैसे मैं गया, उनको अपने इनवॉइस मेल किया और हार्ड कॉपी साथ ही में दे दी, एक प्रिंट आउट, और मुझे उन्होंने वैसे ही रिप्लेस्ड प्रोडक्ट दे दिया। तो एक्चुअली ये न्यू रिप्लेस्ड प्रोडक्ट है जो कि मैंने आज ही लिया है। बट मैं इसकी भी बॉक्स मतलब इसके सामने ही ओपन करने वाला था, बट उन्होंने कहा कि आप चेक करके लीजिए। तो मैंने वहां पे ओपन किया और मुझे चेक करना पड़ा। तो अभी भी आप देख सकते हो इसके अंदर जो अभी भी आप हम ओपन करके देखते हैं, इसके अंदर जो दूसरा वाला जो बॉक्स रहता है जिसमें यूजर गाइड, यूजर मैनुअल एंड सब रहता है। तो साथ ही में एक पावर केबल है, एक साथ ही में एक इसमें यूजर मैनुअल और साथ ही में इसके जो चार्जिंग के लिए जो केबल दी है वो है। तो आप देख सकते हो पूरा का पूरा ये अभी तक मैंने ओपन नहीं किया है। तो ये मेरे पास केबल है, तो एक मेरे को अच्छा बेनिफिट मिल गया कि ये एक्स्ट्रा मिल गई। पर करूंगा क्या, यूज तो मैं वैसे भी ये करता नहीं हूँ। तो एक्चुअली प्रॉब्लम स्पीकर में ये था कि इसको पहले तो चार्जिंग में थोड़े इश्यूज दे रहा था, चार्जिंग ज्यादा समय तक टिकती नहीं थी। बाद में उसमें प्रॉब्लम ये हुआ कि वो ऑन ही नहीं होता था, तो मेरे को ऑन करने के लिए चार्जिंग लगा के ऑन करना पड़ता था। तो ये मैंने उसका रीजन पूछा उनसे, तो उन्होंने कहा कि शायद वोल्टेज में फ्लक्चुएशन या ज्यादा वोल्टेज मिलने के कारण भी हो सकती है। तो एक्चुअली में मेरे भाई ने वो 2 एम्पियर का चार्जर लगा दिया था डायरेक्टली। तो वो दो तीन बार लगाया, तो उससे भी हो सकता है दोस्तों। ऐसे नहीं कि एकदम डेलिकेट प्रोडक्ट रहता है, बट इट इज बेटर टू सेव। तो कभी भी आप ये ऐसे प्रोडक्ट चार्ज कर रहे हो तो कभी भी आप जाओगे तो इसकी बैटरी की जो भी इसका यूजर मैनुअल पढ़िए, कितनी मिली एम्प आवर की बैटरी है, इसका कितना इनपुट है, वो सब इसमें मेंशन रहता है यूजर मैनुअल। एक्चुअली हम लोग कभी पढ़ते नहीं है, तो वो जाके पढ़िए। तो जैसे आप पढ़ोगे तो कर सकते हो। तो अभी तो फिलहाल मैं इसको कनेक्ट करने वाला हूँ अपने मोबाइल से, और साथ ही साथ में इसके कनेक्ट करते ही इसको साइड में इधर साइड में रखता हूँ। तो पहले तो ऑन कर लेता हूँ। तो चलिए दोस्तों, इसे ऑन करते हैं। तो जैसे यहाँ पे आपको एक ओवरव्यू, फिजिकल ओवरव्यू दे देता हूँ। ये पावर बटन है, ये ब्लूटूथ बटन है, ये वॉल्यूम डाउन, ये वॉल्यूम अप बटन है, और ये प्ले एंड पॉज का बटन है। तो जैसे आप कोई भी सॉन्ग प्ले कर रहे हो तो इसे दबा के आप प्ले और पॉज कर सकते हो। और एक इसके बारे में एक आपको इसका फैक्ट्री रीसेट मोड बताता हूँ। तो आपको करना क्या है, ये जो ब्लूटूथ बटन है वो और वॉल्यूम अप दोनों बटन को पहले तो ऑन करना है। अभी जैसे आप ऑन करोगे तो ये ब्लिंक हो रहा है, मतलब ब्लूटूथ को सर्च करा। वापस एक बार बताता हूँ। तो जैसे ही आप ऑन करोगे तो ये ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद
डिस्कनेक्टेड रहेगा इनिशियली तो ऐसे दिखेगा, तो आपको वॉल्यूम अप और ये दबाओगे तो वो फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा। कभी कभी क्या होता है, बहुत बार पेयर होने के बाद इसके अंदर जो भी स्टोरेज रहती है वो ज़्यादा राइट हो जाती है और उसके वजह से वो डिवाइस फटाक से कनेक्ट नहीं होता या फिर मिसबिहेव करता है। तो इसके लिए मैंने बताया बार बार मत कीजिए, ज़रूरत होने पर ही रीसेट कीजिए। तो चलिए अभी फ़िलहाल तो कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये मेरे पास है मेरा मोबाइल, तो मैंने ये कनेक्ट कर लिया है और इसमें मैं जो प्ले करने वाला हूँ वो है यूट्यूब के जो फ्री ऑडियोज रहते हैं वो प्ले करने वाला हूँ। तो इसकी जो क्वालिटी है वो चेक करेंगे हम लोग। तो मैं यूट्यूब स्टूडियो में आया हूँ, वहाँ पे ऑडियो लाइब्रेरी में एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड वाले जो सॉन्ग्स है, जो म्यूज़िक है, वही मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो अभी मैं माइक निकालता हूँ और माइक तभी ये एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड वाले हैं। और अभी जो भी आप आवाज़ सुनेंगे तो ब्लूटूथ स्पीकर से होगी। अभी यहाँ से फुल वॉल्यूम है और ये वॉल्यूम अप करके पूरा जो वॉल्यूम अप है तो इसे हम प्रेस करते हैं। ये जो नॉइस आ रही है इसका मतलब वॉल्यूम फुल है। थोड़ा दूर पकड़ता हूँ माइक को, थोड़ा माइक को दूर पकड़ के ट्राई करता हूँ। थोड़ा दूसरा ट्राई करते हैं। तो ये ऑडियो क्वालिटी आपको अंदाज़ा आ ही गया होगा कि कैसी ऑडियो है। और इसके बारे में मेरा जो रिव्यू है वो है कि इसमें जो भी है हाइज एंड लोज एकदम क्लियरिटी एकदम परफेक्ट है, बट थोड़ा हाई वॉल्यूम पे और फुल वॉल्यूम पे थोड़ा वॉइस क्रैक होता ही है। तो बास के लिए अगर आप बास लवर हो तो ये आपके लिए स्पीकर नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर मेंशन भी नहीं किया उन्होंने, ऐसे कुछ क्लेम भी नहीं किया कि ये बास लवर्स के लिए है तो स्पेशली डिज़ाइन फॉर बास ऐसे कुछ, क्योंकि ये सिंगल एक स्पीकर है नॉर्मल सा, तो वही सब प्रोड्यूस कर रहा है। अगर आप वो राउंड बार JBL के देखोगे तो उसके अंदर आपको एक बास के लिए एक अलग सा एक वूफर होता है और बाकी नॉर्मल स्पीकर्स होते हैं जो हाई लोज नॉर्मल वॉइस के लिए रहते हैं, और तो उसके वजह से वो साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी आती है। बट इसमें आपको वो क्वालिटी नहीं मिलेगी। तो इसमें हम लोग ने जो चेक किया है तो हाईज एंड लोज एंड पिच बहुत ही क्लियर आ रही है, बट हाई वॉल्यूम पे थोड़ी वॉल्यूम अगर आप फुल कर रहे हो और आप इक्विलाइजर यूज़ कर रहे हो, कोई थर्ड पार्टी ऐप यूज़ कर रहे हो और फुल वॉल्यूम पे सुन रहे हो तो वहाँ पे थोड़ा सा वॉइस क्रैक होता है। बाकी सब ठीक है। और 1800 में ये प्रोडक्ट कोई बुरी बात नहीं है। तो ये मेरा ऑनेस्ट रिव्यू था, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है। मेरे को ये 1800 में फ्लिपकार्ट से मिला है और इसकी जो भी लिंक होगी तो मैं ऑब्वियसली ये डेफिनेटली ये डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ जाके चेक कीजिए, खरीदिए, कुछ होगा अगर आप खरीदना चाहते हो तो आपको अच्छी लगी तो। और बताइए कि आपको ये स्पीकर कैसा लगा, तो आप प्लीज़ जाइए कमेंट में बता दीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों। थैंक यू दोस्तों।